दोस्तों ये लड़का दुकान से अन्नपूर्णा का टिकटॉक कुरकुरे का पैकेट लेकर आता है और जैसे ही वो इसको खोलकर खाने लगता है तो लिटरली गाइज उसे इसके अंदर से एक टॉय वॉच निकल जाता है और इसे देखकर वो खुश हो जाता है और नाचने लगता है और नाचते नाचते उसका दिमाग में एक आइडिया आता है और जल्दी से भागकर दुकान चला जाता है और बहुत सारे टिकटॉक का पैकेट लेकर आता है। तो चलो गाइज हम भी इसे खोल लेते हैं। तो जैसे ही हमने पहला वाला पैकेट खोला तो उसके अंदर हमें सच में एक बच्चों का घड़ी मिल गई और जैसे ही हमने दूसरा वाला पैकेट खोला तो उसके अंदर से हमें एक इमोजी वाला रिंग मिल जाता है। लास्ट वाला पैकेट तो बहुत भारी लग रहा है, लगता है इसके अंदर और एक घड़ी मिलेगी। तो चलो खुल के देखते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक देकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइज लास्ट वाला पैकेट में हमें 2 और इमोजी वाला रिंग मिल जाता है।